बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैर वाफ़ियत से होंगे। सुबह पंजाब भर में आज 22 फरवरी यानी हफ्ता के रोज़ मौसम कैसा रहेगा, इसके अलावा पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम के हवाले से बहुत बड़ी तब्दीली वाक़ हुई है, क्योंकि जो सिलसिला पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में 25 फरवरी से असरअंदाज होने का इम्कान मौजूद था और उस सिलसिले से पाकिस्तान के पंजाब के शुमाली और वस्ती इलाकों में बारिशों की पेशगोई की जा रही थी। लेकिन अब सबसे बड़ी तब्दीली ये हुई है कि मोहतरम नाज़रीन, बारिशों की शिद्दत और फैलाव में मज़ीद इजाफा देखने को मिला है, जो कि बहुत अच्छी बात है। पाकिस्तान के पंजाब के तमाम शुमाली वस्ती और जनूबी पंजाब के भी मुख्तलिफ इलाकों में अब बारिशों के तगड़े और ताकतवर इम्कान बन चुके हैं। पाकिस्तान के पंजाब के कई इलाकों, जिसमें पंजाब के जनूबी वस्ती और शुमाली इलाके हैं, इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर 25 फरवरी से लेकर 1 मार्च तक बादल बनने, इस दौरान कहीं पर मोतदिल, कहीं पर तेज़ से मूसलाधार और बाज़ मकामात पर शदीद आंधियों के साथ बारिशों का इम्कान है। इस दौरान यालाबारी का इम्कान मौजूद रहेगा। कहाँ कहाँ पर बारिशें देखने को मिलेंगी, इस हवाले से बड़ी अपडेट पेश खिदमत है। सबसे पहले ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर पर नज़र डाली जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं, पंजाब के कई इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर मौसम साफ़ और खुश्क है, लेकिन पंजाब के जितने भी वस्ती और शुमाली इलाके हैं, इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर कहीं पर मतला आबर आलूद है। लेकिन वस्ती पंजाब के, इसके अलावा जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में एक सर्कुलेशन की वजह से यहाँ पर बादल बने हुए हैं और गुज़िश्ता रात से यहाँ पर अच्छी रिमझिम बूंदाबांदी हुई है और कहीं पर दरमियानी बारिश भी देखने को मिली है। लेकिन ये बादल आहिस्ता आहिस्ता हरकत करते हुए पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से जैसे जैसे दिन होगा निकल जाएंगे और पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में 22 फरवरी हफ्ता के रोज़ यानी आज के रोज़ मौसम साफ और खुश्क हो जाएगा। पंजाब के तमाम वस्ती शुमाली और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में 22 फरवरी यानी हफ्ता और 23 फरवरी एतवार तक किसी भी तगड़ी बारिश का फिलहाल के लिए पूरे पंजाब में इम्कान मौजूद नहीं है। 24 फरवरी की दोपहर से पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में एक नया मगरबी सिलसिला असरअंदाज होने का इम्कान है। गुज़िश्ता रिपोर्ट्स में यह बयान किया गया था कि पंजाब के वस्ती और शुमाली इलाकों में बारिशें देखने को मिलेंगी, लेकिन जनूबी इलाकों में बारिशों का इम्कान नहीं होगा। लेकिन सबसे बड़ी तब्दीली ये हो चुकी है कि जनूबी पंजाब के भी कई मकामात पर मूसलाधार बारिशों के तगड़े और ताकतवर इम्कान बन चुके हैं। पाकिस्तान के पंजाब के तमाम इलाकों, जिसमें पंजाब के 95% से ज़्यादा इलाकों हैं, जिसमें लाहौर से लेकर बहावलपुर, रहीम यार खान तक, सादकाबाद तक के इलाकों में बादल बनने, इस दौरान तेज़ हमारे गरज चमक के साथ शदीद यालाबारी का इम्कान मौजूद रहेगा, जबकि बारिशों के तगड़े और ताकतवर इम्कान मौजूद हैं। मूसलाधार बारिश भी देखने को मिल सकती है। कहाँ कहाँ पर बारिशें मुतवक्के हैं, किन इलाकों में कितनी बारिशें देखने को मिलेंगी। मोहतरम नाज़रीन, अगर सबसे पहले बात करते चले पूरे पंजाब में आज के मौसम की सूरत हाल, यानी आज 22 फरवरी हफ्ता के रोज़ के मौसम की सूरत हाल की बात करते चले, तो आज पंजाब के तमाम शुमाली वस्ती और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम साफ और खुश्क रहने का इम्कान है। 23 फरवरी एतवार तक किसी भी तगड़ी बारिश का इम्कान नहीं है, मौसम साफ और खुश्क होगा। 24 फरवरी की दोपहर से एक नया ताकतवर मगरबी सिलसिला पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों पर असरअंदाज होने का इम्कान है। उसके बादल जो है पाकिस्तान के बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दाखिल होंगे। वो बादल बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों से पंजाब के अंदर दाखिल होंगे और पूरा पंजाब उसकी लपेट में आएगा और पूरा पंजाब मुतासिर होगा। मोहतरम नाज़रीन, आपको अपडेट करता चलूँ, हम ये रिपोर्ट महज इंसानी महदूद इल्म के मुताबिक तैयार करते हैं। इसमें तब्दीली मुमकिन होती है। मौसम के हवाले से हर आने वाला नया घंटा और हर आने वाला नया मिनट और हर आने वाला नया सेकंड तब्दीली लाता है और तब्दीली लाएगा। इसमें तब्दीली मुमकिन होती है। बेहतर इल्म अल्लाह ताला के साथ के पास है, वही होगा जो परवरदिगार आलम चाहेंगे। लेकिन हम आप तक कोशिश करते हैं कि मौसम की बेहतर से बेहतर मालूमात फराहम कर सकें, तो आपको बताने की कोशिश ये कर रहे हैं कि जो हम पेशगोई कर रहे हैं इसमें तब्दीली मुमकिन है। बारिश हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, लेकिन जो इम्कानात हैं वो हम आपको बता रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद की जा रही है कि 24 फरवरी की दोपहर से लेकर 25, 26, 27, 28 फरवरी तक और 1 मार्च तक पूरे पंजाब में बादल बनने, इस दौरान कहीं पर मूसलाधार बारिश, कहीं पर मोतदिल से तेज़ और कई मकामात पर शदीद आंधी के साथ बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। यालाबारी का तगड़ा इम्कान मौजूद है पूरे पंजाब में, जिसमें खासतौर पर जनूबी पंजाब के भी कई मकामात पर यालाबारी देखने को मिल सकती है, जिस बारे में हम आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। अगर मोहतरम नाज़रीन आपको उस सिलसिले का नक्शा दिखाता चलूँ जो कि पूरे पंजाब को 24 फरवरी की दोपहर के बाद से असरअंदाज होगा, जो कि 25, 26, 27 और 28 फरवरी तक जारी रहने का इम्कान है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये नक्शा है मोहतरम नाज़रीन 24 फरवरी की दोपहर के बाद का नक्शा, जिसके मुताबिक पंजाब के कई मकामात पर फिलहाल बादल देखने को नहीं मिले। लेकिन 24 फरवरी की शाम जैसे ही होगी, ये बलोचिस्तान से बादल होते हुए पूरे पंजाब को अपनी लपेट में लेना शुरू कर देंगे। सबसे पहले जनूबी पंजाब, इसके अलावा फिर शुमाली पंजाब और वस्ती पंजाब तक बादल जो है फैल जाएंगे और पूरे पंजाब में 25 फरवरी से ही बारिशों का सबब बन जाएंगे। अगर मोहतरम नाज़रीन 25 फरवरी के दिन के मौसम का नक्शा दिखाया जाए, जैसा कि आप देख सकते हैं, 25 से लेकर 27 और 28 फरवरी तक का ये नक्शा है, जिसके मुताबिक पूरा पंजाब शदीद बारिशों की लपेट में नज़र आ रहा है। ख़ासतौर पर जनूबी पंजाब के कई इलाकों में मूसलाधार से शदीद बारिश देखने को मिलेगी। इसके इम्कानात काफ़ी ज़्यादा हैं। इसके अलावा अगर बात करते चलें शुमाली इलाकों की, तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर शदीद मौसमी सूरत हाल देखने को मिल सकती है, जिसमें ख़ासतौर पर अगर हम बात करते चलें मोहतरम नाज़रीन, लाहौर के इलाके हैं, इसके अलावा लाहौर से सूबा पंजाब के तमाम इलाकों, इस्लामाबाद के इलाके हैं। अगर बात करते चलें उकाड़ा पाकपतन के इलाके हैं, गुजरात, गुजरांवाला, हाफिज़ाबाद, मंडी, बहाउद्दीन, फैसलाबाद के इलाके हैं। इनके तमाम तहसीलों, तमाम ज़िलों
25 फरवरी से लेकर 1 मार्च के दौरान बादल बने। इस दौरान कहीं पर हल्की से मोतदिल और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों के तगड़े और ताकतवर इम्कानात मौजूद हैं। मोहतरम नाज़रीन, आपको अपडेट करता चलूँ, इस दौरान आपको मैंने पहले कई अपडेट्स में बयान किया था कि शदीद यालाबारी का इम्कान मौजूद रहेगा। तो यहाँ के किसान भाई, जो पूरे पंजाब के किसान भाई हैं, पूरे पंजाब के किसान भाई खबरदार हो जाएँ। अगर मोहतरम नाज़रीन आपको 26 फरवरी से लेकर 1 मार्च के मौसम का नक्शा दिखाया जाए, जैसा कि आप देख सकते हैं, शदीद गरज चमक के तूफ़ान पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में असरअंदाज होने का इम्कान है। ये ताकतवर शिद्दत के होंगे, जो कि पाकिस्तान के पंजाब के कई इलाकों में मूसलाधार बारिशों का सबब बन सकते हैं। और उम्मीद की जा रही है कि ये सिलसिला पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 4 रोज़ जारी रहने का इम्कान है। 1 मार्च यानी माह रमज़ान मुबारक के आगाज़ में ही ये सिलसिला पाकिस्तान के पंजाब के कई इलाकों को मुतासिर। माह रमज़ान मुबारक का महीना भी शुरू होने वाला है और माह रमज़ान मुबारक के आगाज़ में ही ये सिलसिला पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में ज़बरदस्त बारिशों का सबब बन जाने के बाद पाकिस्तान के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से निकल जाएगा। पंजाब के तमाम शुमाली बस्ती और जनूबी पंजाब के भी कई मकामात, जिसमें भावलनगर, बहावलपुर, रहमियर खान तक के इलाकों में, चोलिस्तान तक के इलाकों में शदीद बारिशों का इम्कान मौजूद रहेगा। याद रहे मोहतरम नाज़रीन, ये इम्कानात 24 फरवरी की दोपहर से लेकर 28 और 1 मार्च तक के दौरान रहेंगे, जबकि 2 मार्च को रोज़ा यानी पहला रोज़ा होगा और 31 मार्च को ईद उल फितर मनाई जाएगी। तो उम्मीद करते हैं आप हमारे दी गई मालूमात से मुतफ़िक़ होंगे। सुबह पंजाब के मौसम के हवाले से हर खबर हासिल करने के लिए बराए मेहरबानी मेंबर्स चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली नई अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।